काश ये बेटियां बिगड़ जाएं। ये दुआ मैंने दोनों हाथ उठा के मांगी थी, आप भी दोनों हाथ उठा लें। काश ये बेटियां बिगड़ जाएं, इतना बिगड़ें कि ये बिफर जाएं, उन पे बिगड़ें जो तीर तीशा लिए राह में बुन रहे हैं दारो रसन, और हर दास और हर आजमाइशे दारो रसन इनको रस्ते की धूल लगने लगे। काश ऐसा हो अपने चेहरे से आंचलों को छटक के सबसे कहें, जुल्म की हद जो तुमने खींची है उसको पीछे कभी का छोड़ चुके। काश चेहरे से खौफ का ये हिजाब यक बयक इस तरह पिघल जाए, तमतमा उठे ये रुखे रोशन, दिल का हर तार टूटने सा लगे। काश ऐसा हो सहमी आँखों में कहर की बिजलियाँ कड़क उठें, और मांगे ये सारी दुनिया से एक एक करके हर गुनाह का हिसाब, और मांगे ये सारी दुनिया से एक एक करके हर गुनाह का हिसाब, वो गुनाह जो कभी किए ही नहीं और उनका भी जो ज़रूरी हैं। काश ऐसा हो मेरे दिल की कसक इनके नाजुक लबों से फूट पड़े, काश ऐसा हो मेरे दिल की कसक इनके नाजुक लबों से फूट पड़े। बेहद शुक्रिया दोस्तों, आपकी सब्र की का इम्तिहान हो रहा है अब मेरे ख्याल में दिल्ली के अंदर, इसलिए एक नज़्म सुना के आपसे इजाज़त लेता हूँ। अभी ताज़ी नज़्म है, शायद आपने सुनी हो इंटरनेट के ऊपर। फैज़ साहब ने लिखा था, जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, दर्द की अंजुमन जो मेरा देश है। जर्द पत्ते, जर्द पत्तों का बन का मतलब हुआ कि ख़िज़ां का दौर है और लगातार वो चल रहा है, और ये बात पाकिस्तान के लिए उन्होंने लिखी थी। पाकिस्तान को जर्द पत्तों का बन और दर्द की अंजुमन बताया था। जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, दर्द की अंजुमन जो मेरा देश है। जब पढ़े थे ये मिसरे तो ये था गुमा, जर्द पत्तों का बन फैज का देश है, दर्द की अंजुमन फैज का देश है। बस वही देश है जो कि तारीख है, बस उसी देश तक है खिजां की डगर। बस वही देश है जर्द पत्तों का बन, बस वही देश है दर्द की अंजुमन। मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश तक, मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश में जर्द पत्तों के गिरने का मौसम नहीं। मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश तक, पतझड़ों की कोई रह गुजर ही नहीं। मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश तक, पतझड़ों की कोई राह गुजर ही नहीं। इसके दामन पे जितने भी धब्बे लगे अगली बरसात आने पे धुल जाएंगे। अब जो आया है पतझड़ मेरे देश में, अब जो आया है पतझड़ मेरे देश में, धड़कने जिंदगी की हैं रुक सी गई, खंजरों की जबां रक्स करने लगी, फूल खिलने पे पाबंदियां लग गई, फूल खिलने पे पाबंदियां लग गईं, कत्लगाहें सजाई गईं जा बजा, कत्लगाहें सजाई गई जा बजा, और इंसाफ सूली चढ़ाया गया, खून की प्यास इतनी बढ़ी आखिरश, जामो मीना लहू से छलकने लगे। नाम किसके करूं इन खिजाओं को मैं। फैज़ साहब की ये नज़्म जो है वो इंतसाब है, इंतसाब का मतलब होता है डेडिकेशन है। नाम किसके करूं इन खिजाओं को मैं, किससे पूछूं बहारें किधर खो गईं, किससे पूछूं बहारें किधर को खो गईं, किससे जाकर कहूं जर्द पत्तों का बन, जर्द पत्तों का बन अब मेरा देश है। किससे जाकर कहूं जर्द पत्तों का बन अब मेरा देश है, दर्द की अंजुमन अब मेरा देश है। ऐ मेरे हमनशीं, जर्द पत्तों का बन दर्द की अंजुमन, आने वाले सफीरों की किस्मत नहीं। ये भी सच है कि उस फैज़ के देश में चांद जुल्मत के घेरे में कितना भी हो, नूर उसका बिखरता है अब भी वहाँ। पाबजोला सही फिर भी सच है यही, जिंदगी अब भी रक्सा है उस देश में, कत्लगाहें सजाई गई जा बजा,
गाजियों की भी कोई कमी तो नहीं, और मेरे देश में, और मेरे देश में रात लंबी सही, चांद मध्यम सही, मुझको ये है यकीन, खल्क उठेगी हाथों में परचम लिए, सुबह पाजेब पहने हुए आएगी, रन पड़ेगा बहारों खिजाओं का जब रंग बिखरेंगे और रात ढल जाएगी, जर्द पत्तों का मन भी सिमट जाएगा, दर्द की अंजुमन भी सिमट जाएगी।